एक जरूरी ऐलान सुनिए। ये ऐलान तहसीलदार सदर मुल्तान की तरफ से किया जा रहा है। शेरशाह बांध जो के 1 घंटे के अंदर तोड़ा जा रहा है। आपको इतला दी जाती है कि आप फौरी तौर पर महफूज मकामात पर चले जाएं, अपने बच्चों को ले जाएं। ऐलान खत्म हुआ।